यहाँ पर देखो, ये तो ऑटो रिक्शा है। क्या बात है, ये तो सीएनजी वाला ऑटो रिक्शा है। वाह, ये देखो ग्रीन और येलो कलर का। इसके अंदर तो ड्राइवर भी है। चलो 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 इसे चलाते हैं। वाह, ये चला ऑटो। इसने तो दीवार के साथ एक्सीडेंट कर दिया है। ये देखो, ओ वाह, यहाँ पर देखो, ये तो ट्रक है। क्या बात है, ग्रीन कलर का ट्रक। वाह, ये देखो कितना लंबा वाला है ना दोस्तों। चलो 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 इसे ड्राइव करते हैं। ठीक है दोस्तों, देखते हैं कहाँ तक जा सकता है। वाह, ओ ये चला हमारा ट्रक। वो रुको रुको रुको, यहाँ पर देखो दोस्तों, ये एक्सीडेंट हो चुका है। ओ हो, नहीं नहीं नहीं, ये देखो दोस्तों, ओ ये तो स्कूटर है, व्हाइट और रेड कलर का। ओ हो, यहाँ पर देखो, इसने तो बस के साथ एक्सीडेंट कर दिया है। ओ ये देखो दोस्तों, इसको कुछ हुआ तो नहीं है। ठीक है, अभी तो ठीक है। चलो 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 हम इसे लेकर चलते हैं। ठीक है, तो वाह, इसमें तो लाइट्स भी है। वाह, क्या बात है। ओ पीछे भी लाइट है। वाह, क्या बात है। चलो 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 हम बस को लेकर चलते हैं। ओ वाह, ओहो, ये तो डांस करते हुए जा रही है। ओहो, रुको रुको भैया, ओ यहाँ पर देखो, ये क्या है। ओ वाह, ये तो ट्रक लग रहा है। क्या बात है, जेसीबी जैसा ट्रक है। ओहो, यहाँ पर देखो, ये तो क्रेन है। वाह, क्या बात है। ओहो, ये देखो, ये तो ऊपर भी हो रहा है। क्या बात है ना बढ़िया वाला। चलो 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 हम इसे लेकर चलते हैं। ओ वाह, ओहो, यहाँ पर देखो, चलो चलो इस रोड पे हम इसे छोड़ते हैं। ये कहाँ तक जाता है, चलो चलो देखते हैं। रेस होगी, रेस आज तो। वाह, ओहो, ये देखो, ये तो गिर पड़ा। Oh no! ओ नहीं नहीं नहीं, यहाँ पर देखो दोस्तों, यहाँ पर तो एक्सीडेंट हो चुका है। ओहो हो, जेसीबी और ये क्या है भैया। ओहो, ये तो डंपर है। जेसीबी और डंपर के बीच में टक्कर हो चुकी है। ओ वाह, ये देखो दोस्तों, डंपर तो ऊपर नीचे हो रहा है। वाह, क्या बात है। ओहो, और ये हमारा बड़ा वाला जेसीबी। ओ ये देखो, ये भी बहुत ही बढ़िया लग रहा है ना दोस्तों। ओ चलो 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 इसे भी यहाँ से छोड़ते हैं। ये कहाँ तक जाता है, चलो चलो देखते हैं। ओ ये जेसीबी, ओ नहीं नहीं नहीं, ये तो गिर गया। ये देखो दोस्तों, ये तो सबसे पीछे रह गया शायद। ओ यहाँ पर देखो, ये तो रेसिंग कार है। वाह, रेड कलर की। चलो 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 ये इसे देखते हैं कहाँ तक जाती है। ओहो, ये देखो, इसकी स्पीड तो देखो दोस्तों। ओहो, ये तो सबसे आगे निकल चुकी है। ये देखो, चलो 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 अब हम ट्रक को लेकर चलते हैं। ठीक है दोस्तों, हमारा डंपर कहाँ तक जाता है। ओ वाह, ये भी बहुत ही बढ़िया चला। क्या बात है। और देखते हैं हमारे पास क्या है। ओ जेसीबी तो यहाँ गिर पड़ा है। ओ ये रही बस, तो चलो चलो हम बस को लेकर चलते हैं। ये कहाँ तक जा रही है। ओ वाह, ये चली बस। ओहो, ये देखो, ये तो डंपर से भी आगे निकल गई। वाह, क्या बात है। और क्या है। ओ वाह, ये देखो, एक स्कूटर है। चलो इसे सीधा करके यहाँ से लेकर चलते हैं। क्या ये सबसे आगे निकलेगा। चलो चलो देखते हैं दोस्तों। ओ वाह, ओहो, ये तो स्लो हो गया। ओ नहीं नहीं नहीं, ये तो आगे नहीं जा पाया। चलो चलो और देखते हैं हमारे पास क्या है। ओ वाह, ये तो ट्रक है। तो चलो चलो अब हम ट्रक से देखते हैं क्या ये आगे जा पाता है। ओ नहीं नहीं नहीं, ये देखो दोस्तों, ये तो गिरने ही वाला था लेकिन रुक गया है। ओ वाह, क्या बात है। चलो चलो आगे देखते हैं हमारे पास क्या आने वाला है। ओ वाह, ये तो ऑटो रिक्शा है। क्या ये सबसे आगे जा पाएगा। ओह नहीं नहीं, ये तो पलटी खा गया है। ये देखो दोस्तों, ओ यहाँ पर तो बस सबसे आगे आ चुकी है। ओ जेसीबी तो यहाँ